एल्टीमी। ये जो सिरप है बच्चों की सिरप है, जो सर्दी खांसी जुकाम में ये बढ़िया काम करता है। अगर किसी बच्चा को घर घर ही हो रहा है, जैसे कि खांसी होता है घर घर करता है, उसमें दे सकते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। और खांसी तो अच्छा, अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इसके साथ आप एंटीबायोटिक का यूज कर सकते हैं। एजिथ्रोमाइसिन ग्रुप में सिरप दे सकते हैं अगर खांसी बहुत होता है। और एक और दवा का नाम जो बता देते हैं, मोन्टिना एल, जो कि दे सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है तो उसमें ये दे सकते हैं। और नहीं तो नॉर्मल ये खांसी में ये तो बहुत ही अच्छा काम करता है, इसे यूज करें। और कोई भी दिक्कत हो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, उसके लिए रिप्लाई 24 आवर्स देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो धन्यवाद।